गाइस मैं बता रही हूँ, मैं ननियाल मेरे पहुँच का घर है, मेरे बड़े मामू का घर है। वहाँ पे मेरे भाई खड़े हैं, उनका बर्थडे है 17 जून को। मेरे को अभी से ही दावत दे रहे कि मेरे घर पे आ जाओ तुम 17 तारीख के बर्थडे के लिए। कौन है नहीं, ये मेरा ब्लॉग है भाई। और ये है मेरे नानी का घर। यहाँ पे अभी अभी शादी हुई थी मेरे भाई की, तो अभी मैं वहीं पे जा रही हूँ बर्थडे के लिए। और सब लोग ये आगे आगे चल रहे हैं, कोई पीछे भी है। कैसे हमारे गांव में लाइट वाइट तो नहीं है, लेकिन फिर भी कैसा एक मज़ा आती है रात का चलने के लिए। ये मेरी छोटी सी गुड़िया भी चल रही है। अब मैं थोड़ा और आगे जाने के बाद में मैं मेरे मामू का घर तुमको दिखाऊंगी। माशाल्लाह बहुत ही अच्छे से उनने डेकोरेट किया है। यहाँ पे हमारे मामू बैठे हुए हैं, बहुत ही मेहनती है। और एंट्री, वाओ, ये बर्थडे गर्ल है। बर्थडे गर्ल के हाथ में केक है, देखो देखो कितना अच्छा। और माशाल्लाह केक देखो कितना अच्छा बना हुआ है। अरे बर्थडे गर्ल यहाँ पे खड़ी है, और ये हमारी नानी जान है। चलो चलो चलो, अभी ये जा रहे हैं अपने आ रही है। आजा आजा आजा, लो जाना आगे, थोड़ा आगे ले, इधर आ जाओ, जल्दी आ जाओ। कहते हैं रस मलाई केक, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। खाने के लिए अब कैसा है ये तो अभी खा के ही पता चलेगा। तो अभी कटिंग हो रहा है केक। अभी हमारी बहन रेडी हो रही है, और मैं एक सॉन्ग भी बोलने वाली हूँ गाइस, तो तुम सॉन्ग मेरा सुनना ज़रूर। चलो चलो।